हे गाइस, वेलकम बैक। यहाँ पर मैंने क्लैश ऑफ क्लैन खोली। ये वीडियो मैं आपको दिखा देता हूँ मैं किस लिए बना रहा हूँ। मैं भी आपको बता दूंगा। ये इतना टाइम क्यों लग रहा है? कोई बात नहीं, थोड़ा वेट करने को तो मांगता है। ये भी हो जाएगा, बहुत फास्ट होता है ये जियो के नेटवर्क पे। तो दोस्तों, मैं आ चुका हूँ अपने टर्मिनेट के अकाउंट में। तो मैंने जैसे कि मैं आपको बताऊँ कि मैंने अपना एक नया अकाउंट भी बनाया है जिसका नाम है वर्ल्ड किंग। ये मेरा डोनेशन अकाउंट है। इसे मैं सिर्फ ट्रूप्स खोलूँगा, ना ही मैं कुछ इसमें अपग्रेड करने वाला हूँ, ना ही कुछ। सिर्फ मैं ट्रूप्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, बिना मैंने इसे मैक्स आउट करे इसका टर्नल लेवल 4 पर लगा दिया है। और इसमें मैं आपका इसको प्रोफाइल दिखाऊँ तो पब्लिक तक मैंने अनलॉक कर दिया है। मैं इसमें सिर्फ ट्रूप्स खोलूँगा। इसमें मैं बॉलर तक खोल के इस अकाउंट को छोड़ दूँगा। उसके बाद मैं इस अकाउंट का गिव अवे करूँगा। पर इस बात को तो साइड में रखते हैं। ये वीडियो जो है मैं वो बना रहा हूँ आपको क्लैश ऑफ क्लैन की ग्लिचेस के बारे में बताने के लिए, जो है ये गोश्ट्स। ऐसा मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, पर वो हो नहीं रहा था, है ना। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको पक्का से पक्का करके दिखाऊंगा। दोस्तों, सबसे बड़ी ग्लिच तो ये है, जैसे कि अब ये 50 मांगता है। ये 50 मांगता है, लेकिन अगर मैं इसके ऊपर कुछ भी ले जाकर रख दूँ तो ये खुद ब खुद रिमूव हो जाता है। ये मेरे, आप जैसे कि देख सकते हैं, मेरे पास 21 जैम्स हैं। मैं कोई फार्मिंग नहीं करता हूँ। वो तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी दिखाया था कि वो तो मेरा 1000 ट्रॉफीज़ का अचीवमेंट कंप्लीट हो गया था। बाकी मैं ये ऑब्स्टैकल्स रिमूव करके जैम्स कलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस, से हाई टू मतलब यूट्यूब ग्लोबल चैट में भी एक बार हम लिख देते हैं, से हाई टू यूट्यूब गाइस। तो आप देख सकते हैं, ये मेरा बिल्ड रोल का विलेज जो है मैक्सड आउट, बट इसमें बस ओनली 2 वॉल्स रह चुकी हैं। आइए मैं आपको वो ग्लिच की ओर ले चलता हूँ, गोस्ट ग्लिच की ओर, जो नींद में चलती हैं। ये जैसे कि अभी यहाँ पर सो रही है। अगर मैं इस लेबोरेटरी को उठाकर यहाँ रख दूँगा तो आप देखिए दोस्तों कि ये कैसे ये जा रही है। अगर मैं इसे यहाँ रख दूँगा तो ये यहाँ पर नहीं आएगी। ये मैं आपको इस तरह से 2 चीज़ों को कर दिखाऊँगा। ये तो था एक का। अब मैं आपको इसी तरह से एक और ग्लिच के बारे में बताऊँगा। इसकी लेबोरेटरी को जहाँ से हमने उठाया वह इस पे रख देते हैं। एक और बार आपको यही चीज़ एक और बार दोबारा से रिपीट करके दिखाता हूँ मैं आपको। आइए हम देखते हैं, जैसे ही यहाँ पर कोई भी सोने आएगा। देखिए, इसके पीछे पड़ चुकी है। इसने अब इसका पीछा छोड़ दिया। आइए अभी हम, ये दोबारा नहीं हो रहा है। ये कभी होता है कभी नहीं होता है। तो अभी मैं आपको ये दूसरे ग्लिच के बारे में बताऊंगा, कैसे आप अपने टर्मिनल को कहीं पे भी रख सकते हैं। आपको करना क्या होता है, इसमें सिर्फ एडिट लेआउट में जाकर जहाँ पर आपको अपना टर्मिनल, जैसे मैं पानी में रख कर दिखाऊंगा, पानी में रख कर दिखाऊंगा मैं आपको। इसे आप ऐसा पकड़ रखिए, रिमूव पे क्लिक करके टिक। सो गाइस, देखो आप कैसे मैंने टर्मिनल को पानी में रख दिया है। ऐसे हम इसे सेव कर देखते हैं, क्या ये सेव होता है? नहीं, ये सेव नहीं होगा। क्यों नहीं होता सेव? क्योंकि ये पहले एक ग्लिच था जिसे कि अब ठीक कर दिया गया है। अब मैं आपको दूसरी ग्लिच के बारे में बताता हूँ। नहीं, उसके बारे में मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तब तक के लिए गुड बाय। आज की वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।
इफ़ यू अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, अगर नहीं आया तो डिसलाइक कर दीजिए। अरे आ जाना टाइम मेरा मतलब बिल्कुल। वैसे मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी एक ग्लिच दिखाई थी। चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे कुछ नई चीज़ के साथ।